बीबी की बाइंस, राउंड टू हेल, आशीष चंचलानी जैसे क्रिएटर भी इन साउंड इफेक्ट को यूज करते हैं अपनी वीडियोस में, जो आज मैं आपके लिए साउंड इफेक्ट लेकर आया हूं। आपका चैनल किसी भी कैटेगरी का हो, आप शॉर्ट बनाते हो, आप लॉन्ग वीडियो बनाते हो, आपके ये साउंड इफेक्ट काम आएंगे। आप इनको यूज कीजिए अपनी वीडियोस में, जो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं। आपको बस एक बात का ध्यान रखना है, जब भी कोई साउंड इफेक्ट यूज करना है तो थोड़ा आप उसको बार बार प्ले कर देखा करें। जिस भी चीज पे, चाहे वो टेस्ट है, चाहे वो कोई क्लिप है, उससे वो मैच हो रहा है, आपको वो एक बार सुनना जरूर है जब भी आप साउंड इफेक्ट को यूज कीजिए अपनी वीडियोस में। तो चलिए आज मैं आपको बता दूं कि आपके लिए मैं 30 साउंड इफेक्ट लेकर आया हूं जो बिल्कुल कॉपीराइट फ्री हैं। आपको कोई इशू नहीं आने वाला, कॉपीराइट क्लेम, कॉपीराइट स्ट्राइक ऐसा कुछ नहीं होगा। बस आप इनको यूज कीजिए अपनी वीडियोस में और आप अपनी वीडियोस को और एंगेजिंग बना सकते हैं इन साउंड इफेक्ट्स की मदद से। तो चलिए अब मैं आपको टॉप 30 साउंड इफेक्ट देने आया हूं इस वीडियो में। इनको यूज कैसे करना है वो वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। पहले आप इन साउंड इफेक्ट को सभी को ध्यान से सुन लीजिए। Oh shit! Oh shit! Oh yeah? Chana na na chana. Gapada pada pada pa gapada sa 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 gapada pada pada. तो दोस्तों अब आपने 30 साउंड इफेक्ट को सुन लिया होगा। कितने कमाल कमाल के ये साउंड इफेक्ट हैं, इनको यूज़ करता ही है हर कोई अपनी वीडियोस में। तो अगर आप नहीं कर रहे तो आज से स्टार्ट कर दीजिए इनको यूज़ करना। अब इनको यूज़ कैसे करना है, ये तो वीडियो फॉर्मेट में है और आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि इनका लिंक दीजिए। देखिए लिंक्स जो होते हैं वो करप्ट हो जाते हैं कुछ टाइम के बाद। आपको करना क्या है कि आपको इन सारे के सारे साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर लेना है अपनी गैलरी में। वीडियो को डाउनलोड आपको कर लेना है। उसके बाद इनको यूज कैसे करना है, ऊपर आई बटन पे मैंने वीडियो दे दिया है, इस पे क्लिक करें, आपको पता चल जाएगा कि साउंड इफेक्ट को कैसे यूज करना है। आपको अलग से इसको ऑडियो फॉर्मेट में करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसा ये वीडियो फॉर्मेट में होंगे सारे के सारे साउंड इफेक्ट, तो ऑडियो फॉर्मेट में आपको करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। आपको बस ये 30 साउंड इफेक्ट को, क्लिप को निकाल लेना है, एक एक साउंड इफेक्ट को निकाल लेना है। 30 साउंड इफेक्ट आपके पास हो जाएंगे आपकी गैलरी में। और जब भी आपको इनको यूज करना है तो कैसे करना है, ब्लेंडिंग मोड यूज कर वो मैंने आपको बता दिया है। जो मैंने ऊपर आई कार्ड पे वीडियो दिया है उसको देखना, आप समझ जाओगे कि इनको यूज कैसे करना है। तो चलिए दोस्तों, आज मुझे सिर्फ साउंड इफेक्ट देने थे आपको, तो मैं ढूंढ कर लेकर आया था जो कॉपीराइट बिल्कुल फ्री हो, तो आपको दे दिए। और अगर अभी भी आपके मन में कोई और भी किसी भी तरह का कोई डाउट चल रहा होगा तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।